संबलपुर विपुल परिमाण कप सिरप जबत हो प्राय 11,000 बोतल कप सिरप को जबत करिछि पुलिस। ए घटना रे 26 जन को गिरफ्त करा जायछि। 12टी मोबाइल, किछि टंका, ट्रक और बोलेरो जबत करा जायछि। संबलपुर एसपी मुकेश भामू प्रेसमिट करछुंदी ए संपर्क रे सीधा नै जाउछु। देखो एटा हमें आगु आसिक डिस्ट्रिक्ट को स्टडी करूँ से हिसाब से हमें 8टा 9टा तो परमानेंट चेक पोस्ट एस्टाब्लिश कर देचु। जदि आपनकर किसी इनपुट रहिबो तो हमें सेटा हमें टेम्पररी पुलिस अरेंजमेंट और करिवो। पीसीआर रखिबे, ईआरबी व्हीकल रखिबे, पुलिस स्टैंड अरेंजमेंट करिवो। थैंक यू। मधु दुकान सरकार केन बंद रहइबो आज संध्या अछि, काली संध्या तक आपको नेबा नहीं ना। संबलपुर विपुल परिमाण कप सिरप जबत करा जायछि। प्राय 11,000 बोतल कप सिरप को पुलिस जबत करिछि एवं ए घटना रे 26 जन को गिरफ्त भी करा जायछि। 12टी मोबाइल, किछि टंका, ट्रक और बोलेरो को भी ए मामला रे जबत करा जायछि। 11,000 बोतल कप सिरप जबत होइछि एवं ए घटना रे 26 जन को गिरफ्त करा जायछि जो माने पूरा कारबार रे संपृक्त रहिछन्ते। बेआईन कारबार रे संबलपुर विपुल परिमाण कप सिरप को जबत करा जायछि एवं पुलिस आकुनी अधिक तदंत भी करिबो। एमान को अधिक पचराउचरा भी करिबो। ए घटना रे जो 26 जन को गिरफ्त करा जायछि सेमान को एवं एमान को ठारू 12टी मोबाइल जबत होइछि। किछि टंका एवं ट्रक, बोलेरो को मध्य पुलिस जबत करिछि। ए घटना रे मोट 26 जन को गिरफ्त करा जायछि एवं सेमान को अधिक पचराउचरा मध्य आगकू ए पूरा कारबार को नहीं करा जिवो। संजय जेना संबलपुर ब्यूरो चीफ अधिक सूचना पाई। संजय, विपुल परिमाण कप सिरप जबत करा जायछि एवं 26 जन को गिरफ्त करा जायछि। पूरा कारबार केमती चलुथला आउ अधिक अपडेट पुलिस बा एसपी कोन दैछन्ती ए बाबद रे? दृश्य देखंतु तापर मु कहूछि ये होछि से विपुल परिमाण कप सिरप एवं ए कप सिरप कोन ना प्रकृत में यार निदान ये प्रकृत में काश रोगर निदान व्यवहार करा जाए कप सिरप को, किंतु तार मात्रा प्रकृत रही है रोग उपशम जी रही है या निशा हिसाब से व्यवहार करते। जहाँ आप देखुं ये हूँ 10,800 बोतल कप सिरप एवं घटना रे 26 जन अरेस्ट होती। एते विपुल परिमाण कप सिरप जबत कराई जदिओ आगुरी जबत करा जाय था किंतु एथर विपुल परिमाण कराई 20,000 टंका जबत कराई। गोटे पैकेट गोटे पकेट डायरी जबत कराई। अभियुक्त मान जो गिरफ्त होती घर संबलपुर, बरगढ़ और सोनपुर रे कलिकतारू से माल लेके आसते या विभिन्न जगह सप्लाय करते। आग को होली अच्छी तेणु विभिन्न पर्वपर्वाणी समय बेआईन कप सिरप बेपारी मैंने अधिक सक्रिय होती। बर्तमान किस समय पूर्व जहाँ संबलपुर एसपी प्रेसमिट करते कहया कथा जो मैंने गिरफ्त होती जो 26 जन से अनेक अभियुक्त अच्छा जो पूर्व आपराधिक मामला रही आपराधिक पृष्ठभूमि रही पूर्वर यही मामलार गिरफ्त होकर जेल जाते। तेणु यही घटना एनडीपीएस एक्ट रे मामला रुजु कराई आज किस समय पर कोर्ट चालाण कर भितर संबलपुर एसपी जहाँ सूचना दौले एसबू जेहेतु कारण यार मात्राधिक सेवन द्वारा या निशा हिसाब से माने ग्रहण करता निशा भाव में व्यवहार करते। ये हूँ से सब कप सिरप और यार गोटे चली गोटे सिंडिकेट कलिकतारू केतबेले बस जोगे केतबेले गाड़ी कार जोगे एमती एठाको आसी थाए एवं विशेषकर पश्चिम ओडिशा रे कप सिरप रो व्यवहार अधिक रही था एवं कप सिरप को विकल्प निशा हिसाब से आपको व्यवहार कराई था। तेणु जी कप सिरप बर्तमान जबत कराई 10,600 बोतल ये निश्चित भाव 10,800 बोतल ये कौटी ना कौटी ये जो होली समय यार व्यवहार होता किंतु होली को आगे रखी जेतु मद दुकान बंद कराई तेणु या कप सिरप को ही निशाड़ी माने जेतु सुलभ मूल्य मिलता है। बड़ कथा हूँ मद्यपान कले जेतु स्मेल हुए एथे किंतु कौन स्मेल हुए ना। तेणु से ये एक सुरक्षित निशा माध्यम हम कहीपर जदि मद्यपान कले दुर्गंध मुहर रही है किंतु कप सिरप को सेवन कले कौन स्मेल हुए ना। कप सिरप कारबार उपरू पर्दा उठाई पुलिस एवं 11,000 बोतल कप सिरप जबत करा जायछि। होली पूर्व ए सब कारबार होता किंतु ता पूर्व यह धरी पुलिस एवं जो 26 जन को गिरफ्त करा जायछि सेमानकु मध्य कोर्ट चालाण करा जिवो एवं अधिक पचराउचरा मध्य ए बाबद रे करिवो पुलिस ए मामला रे। धन्यवाद।